बाजार से आ गए भैया? हाँ तरबूज भी लेके आए आपके लिए। ये देखिए भैया आपके लिए तरबूज भी लेके आए। और अरे अब क्या होगा यार? अबे तरबूज फोड़ दिए मुझे, इतनी भूख लगी थी सालो। अब मैगी खाना पड़ेगा। चलो आओ मैगी खाते। मैं तो तरबूज ही खाऊंगा बढ़िया से। अरे अरे ओ अबे साले पूरा खाना गिरा दिया हरामखोर। गांडू सालो। चलो निकलो घर से, दोनों लोग निकलो, भागे यहाँ से। अब बता रहे यहाँ पर हम लोग इसलिए तरबूज लेके आई, गुस्सा हो रही। ये ले। अबे साले हरामखोर, रुको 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 सालो रुको।